नमस्कार, मंजू.फिटनेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कफ, बलगम, खांसी, जुकाम, साइनस, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, इस तरह की समस्याओं से निजात पाने के लिए हम क्या घरेलू नुस्खा अपना सकते हैं, कैसे हम इन सब को दूर कर सकते हैं। बलगम एक बहुत ही बुरी व्याधि है। यह और भी समस्याओं को पैदा करता है, जैसे असमय बालों का सफेद होना और अस्थमा, ब्रोंकाइटिस वगैरह भी बलगम से जुड़ी ही समस्याएं हैं। तो जैसे ही सर्दी थोड़ी सी बढ़ जाती है तो यह समस्या और भी ज्यादा बढ़ जाती है। तो कैसे हम थोड़े ही समय में कोई घरेलू नुस्खा अपनाकर इससे निजात पा सकते हैं, इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि हमें क्या क्या सामग्री लेनी होगी, फिर मैं आपको बताऊंगी उसकी सेवन की विधि, मात्रा, समय क्या रहेगा एवं उससे जुड़ी अन्य बातें भी मैं आपको क्लियर कर दूंगी वीडियो के लास्ट में, और इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आइए सबसे पहले जानते हैं हमें क्या क्या सामग्री लेनी होगी। नुस्खा बनाने के लिए आवश्यक सामग्री लेंगे मुल्हैटी पाउडर, काली मिर्च, मेथी दाना, हरिद्रा खंड पाउडर और देशी बादाम की गिरी। इसकी मुल्हैटी पाउडर की मात्रा है 10 ग्राम, अंदाजा 3 चम्मच है। काली मिर्च और मेथी दाना 15-15 ग्राम, अंदाजा 2-2 चम्मच है। ये हरिद्रा खंड ये पौनी कटोरी है हमारी, ये है 50 ग्राम, और देशी बादाम की गिरी होंगी अंदाजा 100 ग्राम। इन सभी चीजों को हम मिलाकर मिक्सी में बारीक पीस लेंगे। ये पीस के कुछ इस तरीके से हमारा सामग्री तैयार हो गई है। दोस्तों, यह चूर्ण हर उम्र के रोगी के लिए उपयोगी है। इसमें जो मेथी दाने का उपयोग हमने किया है उससे आंतों का जमा हुआ सारा बलगम नष्ट हो जाता है और नया बलगम बनने से मेथी रोकती है। हरिद्रा खंड व मुल्हैटी तकरीबन हर आयुर्वेदिक स्टोर पर, अमेज़न या अन्य किसी ऑनलाइन वेबसाइट्स पर भी आसानी से मिल जाती है। अगर मुल्हैटी पाउडर नहीं मिलता है तो मुल्हैटी को सॉलिड फॉर्म में लेकर उसको पीसकर छानकर उसका उपयोग कर सकते हैं। अगर हरिद्रा खंड नहीं मिलती है तो भी उसकी जगह हल्दी व खांड का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी भी इंग्रेडिएंट की रेशियो आप अपने स्वाद व जरूरत के अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं। मेथी के चूर्ण से हल्की कड़वाहट आती है, तो बच्चों को देने के लिए अगर यह चूर्ण बनाएं तो मेथी कम मात्रा में भी डाली जा सकती है। हरिद्रा खंड बहुत ही पौष्टिक होता है, इसकी मात्रा 2 गुना तक भी हम ले सकते हैं। दोस्तों, इस नुस्खे को जो हमने बनाया है इसको 1 से 3 महीने तक हम ले सकते हैं, और सुबह शाम दोनों टाइम ले सकते हैं, और रात को लेना इसको ज्यादा लाभकारी होता है, और सर्दियों में इसको लेना भी बहुत ज्यादा लाभकारी होता है क्योंकि इसकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है। और 1-1 चम्मच हम दोनों टाइम ले सकते हैं, लेकिन गर्मियों में इसकी मात्रा हमें आधी कर देनी चाहिए, और बाकी वो अपनी प्रकृति पर डिपेंड करता है कि इसकी प्रकृति कैसी है। जिसके शरीर की प्रकृति ठंडी है, कफ प्रवृत्ति है, वह इसकी मात्रा अपने अनुसार ले सकते हैं। तो थोड़ा सा कम ज्यादा अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम इसको कर सकते हैं। और किस चीज के साथ लेंगे ऐसा कोई इसका इश्यू नहीं है। दूध के साथ, पानी के साथ हम इसको मिक्स करके भी ले सकते हैं, इसकी फांकी के रूप में भी ले सकते हैं, और इसको एज इट इज भी हम ले सकते हैं बिना दूध पानी, इवन चाय में मिक्स करके या चाय के साथ भी हम इसको ले सकते हैं। तो इस तरह की कुछ ना कुछ अगर लेकिन रह रहा है, दूध के साथ लेना सबसे ज्यादा हितकर रहता है, क्योंकि वो पूरा न्यूट्रलाइज कर देता है इसके इफेक्ट को, और पूरा डाइल्यूट करके पूरे शरीर में इक्वल रूप से इसका असर पहुंच जाता है, पूरा एब्जॉर्प्शन हो जाता है इस पाउडर का। तो दूध के साथ लेना सबसे ज्यादा हितकर है। वैसे कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कैसे भी ले सकते हैं।
दोस्तों यह जो नुस्खा हमने बनाया यह कफ, बलगम, खांसी, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, साइनस इस तरह की प्रॉब्लम्स के साथ साथ और भी कई तरह से फायदा पहुंचाएगा। जैसे यह कब्ज को दूर करेगा, पाचन क्रिया को मजबूत करेगा। दर्द को अगर लें तो यह सिर दर्द में, जोड़ों के दर्द में भी बहुत ही लाभकारी है। नेत्र ज्योति इससे बढ़ेगी और शरीर में अगर कमजोरी है, वीकनेस है, तो यह हमारे शरीर को बल प्रदान करेगा। जैसे दवाइयों के साइड इफेक्ट्स बहुत सारे होते हैं, इसके साइड बेनिफिट्स बहुत सारे हैं। तो इस वीडियो में हमने विस्तार से जाना अपने इस नुस्खे के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे किसी नए कंटेंट के साथ। आप मेरी वीडियो को देखने के लिए समय निकालते हैं, देखते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो कृपया कमेंट जरूर करें। आपके अप्रिसिएशन मेरे लिए बहुत ही मोटिवेशनल होता है। धन्यवाद। आपका स्वास्थ्य है मेरा लक्ष्य है।